एशिया का सबसे फेमस बीच कंसिडर किया जाता है। तो मैंने अभी यही पांताई चनांग से ही स्ट्रीट साइड एक छोटा सा वेंडर था, तो वहाँ से मैंने सिम लिया है, ट्यून टॉक का सिम लिया है। लंकावी में हूँ एंड आज आइलैंड हॉपिंग करने का प्लान है। अभी पेट्रोल भरा रहे हैं यहाँ पेट्रोल पंप में, पेट्रोनस के पेट्रोल पंप है, 51 रुपीज़ लीटर पेट्रोल मिल रहा है यहाँ पे। आज लंकावी में दूसरा दिन है और अभी जो सेंट्रल रोड है, सेंट्रल रोड में आपको काफ़ी सारे 5-स्टार और 4-स्टार प्रॉपर्टीज़, होटल्स और रिजॉर्ट्स दिख जाएंगे। वहाँ से होते हुए अभी हम इस जगह पे आए हैं, ये एक जियो पार्क है। तो बेसिकली लंकावी जो है वो अपने फ्लोरा और फौना के लिए जाना जाता है और ये जो है ये बेसिकली एक यूनेस्को साइट है। एंड यहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो पीछे पूरा का पूरा जो ये एरिया है, ठीक है, ये पूरा का पूरा एरिया जो है ये कवर्ड है एंड काफ़ी रिच है इन टर्म्स ऑफ बायोडाइवर्सिटी। एंड इसको कंजर्व करके रखा गया है, इसमें किसी तरह का कोई कंस्ट्रक्शन या किसी भी तरह का कोई काम करना अलाउड नहीं है। अच्छा, मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपको यहाँ लंकावी में प्रॉपर्टी लेनी है तो दैट इज़ ऑल्सो पॉसिबल। काफ़ी सारे एक्सपैक्ट जो हैं वो इंडिया से यहाँ आकर या अलग अलग देशों से यहाँ आकर अपने सेविंग्स को और अलग अलग चीज़ों को इन्वेस्ट करते हैं ताकि वो यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ वगैरह ख़रीद सकें। Story that been told from the old generation to the young generation, yeah? And Mansuri story is very famous among the Langkawi people and also in Malaysia in generally, yeah? And this Mansuri story is about a beautiful lady, yeah? It's called by the name of Mansuri. And to short the story, I just say that Langkawi has been cursed by Mansuri a long time ago during because Mansuri has been accused did some bad things behind her husband knowledge, yeah? Okay. And he been accused, punished to be dealt dead. She was killed, yeah? Okay. And before she died, she has cursed Langkawi Island disaster, you know, for 7 generations.
And it did happen, you know, for seven generation. Like this story, this ancient story, is happened like seventeen centuries ago. You know? Okay. Okay. And now, so many people claim they are from the Masuri generation. Even some people in the southern part of Thailand, they have a Masuri blood. You know, I mean, the generation of Masuri. The disaster mean Langkawi will not be prosperous. Okay. Example like the crops, the farmer cannot grow the crops. You know, cannot get the vegetable or food. You know, the rice field dry. You know. So is it like that or it's fake? If you ask me, I would say this is like you know, like a old story. You know, there is actually so many people claim that they know the Masuri story, and there's so many versions of Masuri story. You know? Mm-hmm. And you know, this is one of the government, Malaysia government. These are the main city of Langkawi. We don't have a big building here. This is just like a small town, but you know, it's still convenient for the people of Langkawi. In this Kuah Town area, we have three shopping malls where you can buy, you know, all the branded things, you know, with the duty free. And duty free means without tax. Everything here is without tax. And the interesting, I mean, the interactive place that you can visit in Kuah Town, the Eagle Square, you know, the symbol of Langkawi, the big statue of eagle. These are the place where you must take photo, yeah. And there's Maha Tower also. Yes, we do have the Maha Tower. You can see on the right hand side. Okay. What is this Maha Tower? This is the new the new landmark of Langkawi. It will become like a new landmark of Langkawi, yeah. They just newly built like a 1 year ago, yeah, 1 year ago, if I'm not mistaken, yes, 1 year ago, and just newly opened like 6 months, you know. Okay. And you know, this is a telecommunication tower. Okay. But telecommunication tower is for the maritime activity, you know, the boat, you know, the yacht activity. Yeah? You can still go to the top. There is a, you know, see on the top of the tower, there is a view, you know, but you have to purchase a ticket to go there, to go up. And the ticket they are selling like in the package, you have the entrance, and also they give you something to eat, you know, like lunch or dinner. You know. The price is include the ticket and also lunch or dinner. सबसे पहला व्यू पॉइंट है जिसको देखने में आया हूँ, वो है एक ही फ्रेम में अभी फ़िलहाल, एक है ईगल स्क्वायर और दूसरा है महा टावर। तो महा टावर आपको पीछे में एक छोटा सा टावर दिख रहा होगा वाइट कलर का, वो अभी हाल फिलहाल में ही खुला है एंड टेली कम्युनिकेशन टावर है। बट मेन जो प्रोमिनेंट
लोकेशन है लंकावी की इन टर्म्स ऑफ व्यू पॉइंट, तो वो है ईगल स्क्वायर। जो ईगल है ये बेसिकली 12 मीटर हाई है एंड इसी से लंकावी का जो नेम है वो डेराइव हुआ है। बेसिकली दो वर्ड है, हेलेंग जो कि जिसका मतलब होता है ईगल, और कावी जिसका मतलब होता है रेडिश ब्राउन। तो ये बेसिकली सिंबल ऑफ लंकावी है एंड ये जो है इस आइलैंड पे अराउंड 500 डिफरेंट टाइप के रेडिश ईगल्स जो हैं वो यहाँ पे पाए जाते हैं। Say 95% Malay are Muslim. Only 5% of Malays they have their own belief, you know, like a religion. But also we have a native people. Native means it's purely blood, and then Malay blood, and they have like mixed blood, you know. Like in Borneo, so native means they have Malay and they have mixed blood with maybe Chinese or maybe Indian. Now this, we are in the ferry terminal. These are the arrival. Okay. Ferry terminal, yeah. If you travel from the mainland of Malaysia coming to Langkawi by ferry, you will reach this terminal. Yeah? Okay. And from this ferry terminal, you can go to 4 destinations. Yeah? 2 is a domestic, and Malaysia, and another 2 is an international destination. You go to Thailand. Yeah? Okay. So Thailand is how many kilometers away? Okay, if you take a ferry to Thailand, the ferry, you can choose 2 destinations. You can go to Satun or you can go to Koh Lipe. Okay. Koh Lipe is an island belong to the Thailand side. Yeah, it seems like Langkawi. And Satun is located at the mainland of the Thailand. Yeah. Traveling time from Langkawi to Satun will take almost 2 hours, but from Langkawi to Koh Lipe is just 1 hour and 15 minutes. And where does the ferry go in domestic? Domestic, the ferry will go to Kuala Kedah and Kuala Palis. Kuala Kedah and Kuala Palis. ये एक टेलीकम्युनिकेशन टावर है, ऊपर में एक ऑब्जर्वेशन डेक है, अगर जाना है तो उसके लिए टिकट लेना होता है, बट अभी चूँकि काफ़ी सुबह हो रही है एंड टाइम से पहले आ गए हैं तो टिकट तो नहीं ले सकते, लेकिन कुछ चीज़ों के बारे में मैं आपको और बता देना चाहता हूँ। यहाँ पे बेसिकली पैंथर और जैगवार्स काफ़ी पाए जाते हैं एंड उसके अलावा मंकीज़ और भी बहुत टाइप के डियर्स एंड जो वाइल्ड एनिमल्स हैं वो यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं एंड उनको कंजर्व करके रखा गया है। दूसरी एक और बात ये है कि पूरा लंकावी जो है वो 99 आइलैंड से बना हुआ है एंड उसमें से 4 ही केवल हैबिटेबल हैं, और जहाँ पे हैबिटेट्स हैं
बाकी जगहों पे लोग नहीं रहते हैं, उनको कंजर्व करके रखा गया है। ये एक यूनेस्को डेजिग्नेटेड जियो पार्क एरिया है एंड इसको इस वजह से ही कंजर्व करके रखा गया है। यहाँ पे बहुत सारे लाइमस्टोन बेस्ड माउंटेन्स और क्लिफ्स, तो उनमें से जो सबसे प्रोमिनेंट जियो पार्क है अभी उसको देखने के लिए जाऊँगा मैं। एंड वहाँ पे क्या टिकट्स होती है, वहाँ पे एक बैट केव और मैनग्रोव फॉरेस्ट का टूर भी होता है, तो उसको भी एक्सप्लोर करने का कोशिश किया जाएगा। एंड जो भी रेट्स होंगी मैं वो भी आपको बता दूंगा। अभी मैं जिनके साथ घूम रहा हूँ वो यहाँ के लोकलाइट हैं एंड मैं उनका नंबर आपको या उनकी जो डिटेल्स होगी वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, ताकि अगर आप आते हो लंकावी और आपको भी घूमना होता है तो आप घूम सकते हो। मुझे लगता है कि 2 दिन सफिशिएंट है लंकावी को कम्प्लीटली एक्सप्लोर करने के लिए। वैसे तो लोकेशन काफ़ी ब्यूटीफुल है और काफ़ी सारे जगह हैं, स्पॉट्स हैं जो कवर किए जा सकते हैं, बट आई थिंक 2 दिन मोर देन सफिशिएंट होगा पूरे के पूरे लंकावी आइलैंड को एक्सप्लोर करने के लिए। तो अभी मैं आ गया हूँ क्लिम जियो फॉरेस्ट पार्क में। अगर आप पूरे आइलैंड को देखोगे तो पूरे आइलैंड मैनग्रोव से ही कवर्ड है एंड ये जो आइलैंड में एक पार्क है, जियो पार्क है, वहाँ पे बेसिकली पूरा मैनग्रोव कवर्ड है एंड उसके अलावा बैट केव्स है और भी बहुत सारे प्लेसेस हैं जो पॉइंट्स है बेसिकली जिसको आप कवर कर सकते हो। यहाँ पे जो विज़िटर्स आते हैं, स्पेशली जो टूरिस्ट आते हैं, वो मैनग्रोव ट्रीज़ और जो इकोसिस्टम है, मैनग्रोव के जो डाइवर्स इकोसिस्टम है, उसको यहाँ पे एक्सप्लोर कर सकते हैं। मिनिमम जो टिकट्स है वो है 250 रिंगिट का एंड वो 1 घंटे का टूर होगा, बोट टूर होगा जो आपको 3 पॉइंट कवर कराती है। इसके अलावा 250 रिंगिट का एक टूर है और एक 350 रिंगिट का एक टूर है, तो आपके हिसाब से मतलब आपके पास जितना भी टाइम हो आप उस हिसाब से अपना टूर प्लान कर सकते हो यहाँ पे एंड एक्सप्लोर कर सकते हो मरीन लाइफ को, मैनग्रोव ट्रीज़ को, उनका जो कवरेज है ये पूरे एरिया में उसको, वाइल्ड लाइफ को। इसका नाम है क्लिम फॉरेस्ट जियो पार्क, मैं इसका लोकेशन भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये लंकावी के यूनेस्को ग्लोबल जियो पार्क का जो डेजिग्नेशन है उसमें 2007 में इंक्लूड किया गया
एंड जियो फॉरेस्ट जो कवरेज है वो अराउंड 100 स्क्वायर किलोमीटर लैंड पे है एंड पूरा का पूरा जो एरिया है वो लाइमस्टोन फॉर्मेशन से बना हुआ है. ये जो पूरा फॉर्मेशन है इस एरिया में वो अराउंड 500 मिलियंस ईयर में फॉर्म किया गया है, जिसमें आपको पूरे आइलैंड में लाइमस्टोन लैंडस्केप, केव्स और क्लीफ्स देखने को मिलेगा. पूरे जियो पार्क में मैनग्रोव्स के अलावा ईगल, किंगफिशर्स और ऑटर्स भी हैं. इसके अंदर जो मेन अट्रैक्शन है घूमने का वो है बैट केव, क्रोकोडाइल केव और केव ऑफ लेजेंड्स. केव ऑफ लेजेंड्स से मुझे एक और चीज़ याद आया. केव ऑफ लेजेंड्स से जो मुझे चीज़ याद आई वो है लेजेंडा पार्क. वो भी मैं आपको दिखा दूंगा. उसका वो आपको महा टावर के जस्ट बाजू में है. वो रात को भी ओपन रहता है एंड प्रॉपरली लाइटिंग वाइटिंग की गई है उसमें. अगर आपको इस आइलैंड के बारे में कुछ जानना है, जैसे मासूरी जो यहाँ की एक जिनके द्वारा माना जाता है ऐसा कि कर्ज किया गया है इस आइलैंड को, तो अगर इस आइलैंड और इससे जुड़ी कहानियों के बारे में आपको जानना है तो आप उस पार्क को विज़िट कर सकते हो. वहाँ पे आपको बहुत सारा डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा इस पार्क से रिलेटेड. टूर में पहला स्टॉप अपना ये फिश फार्म है, तो अभी चलते हैं फिश फार्म को एक्सप्लोर करते हैं. You are feeding, you want us, no problem, not dangerous, definitely. The stingray, no thing. This one, I call it Ahmad, the black color. Adik duduk, nak baring. Adik baring tu kan. Menerak tau, menerak. But stingray have stings, right? Yeah, the tail. So they are poisonous. Yeah, they're poisonous. They are not attack. Okay, they don't attack. They are friendly. The mouth, the underbody. Oh, tak apa, abang. Tak apa. Okay, next one. I want to show you albino grouper, the white color. Okay, this one the coral fish, Nemo family. This one the Nemo family. This one the purple fish, elephant fish, angel fish inside. Okay, this one the albino grouper, the white color, the two inside. Give the name Ali, Adam and Hawa. The name. They're not hungry, the breakfast KFC. विज़िट करने के लिए ज़रूर बोलूँगा. इसके पीछे के दो सबसे मेन कारण हैं. पहला, कुआलालंपुर से सीधी फ्लाइट कनेक्टिविटी है
जो कि आपको 800 से 1000 रुपए में मिल जाएगी, और ये विथ लगेज जो फुल सर्विस फ्लाइट कैरियर्स होती हैं जैसे मलेशियन एयरलाइंस, उनकी भी टिकट्स आपको मिल जाएंगी। इससे रिलेटेड डिटेल्स मैंने आपको प्रीवियस एपिसोड्स में शेयर किया था। दूसरा रीज़न ये है कि लंकावी एक यूनेस्को ग्लोबल जियो पार्क है। यहाँ पे मौजूद अपने स्ट्रिंजेंट एनवायरमेंटल रेगुलेशन के वजह से यहाँ की जो नेचुरल ब्यूटी और इकोलॉजिकल बैलेंस है वो आज भी अपने नेचुरल स्टेट में मेंटेन्ड है। यहाँ पे डिफॉरेस्ट्रेशन, अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट रिस्ट्रिक्टेड है क्योंकि एनवायरमेंटल कंडीशन काफ़ी ज़्यादा डेलिकेट है। अगर किसी को भी एक नेचुरल एनवायरनमेंट में, एक नेचुरल स्टेट में किसी प्लेस को एक्सप्लोर करना है तो मलेशिया की लंकावी वन ऑफ द बेस्ट लोकेशंस हैं जो आज तक मैंने विजिट किया है। इसके अलावा पूरे आइलैंड को रोड ट्रिप से एक्सप्लोर करने के बाद मैं फाइनली आपको ये सजेस्ट कर सकता हूँ कि लंकावी आपको वन ऑफ द मोस्ट सीनिक और ब्यूटिफुल रोड ट्रिप एक्सपीरियंसेस प्रोवाइड कराएगी। Thank you.
उस जगह का नाम, वो एक पॉइंट है उसका नाम गोवा कहलावार है। तो गोवा मीन्स मलय में होता है केव, गुफा जैसे है वैसे ही गोवा भी है वर्ड, एंड कहलावार मीन्स होता है बैट्स, तो इस वजह से उस पॉइंट का नाम गोवा कहलावार है। अभी हम आए हैं तांजंगरू बीच। ये जो पीछे में आप देख पा रहे हो दूर में एक बहुत बड़ा सा आइलैंड है, सबसे पीछे वाला, मुझे पता नहीं विजिबल है कि नहीं, बट ये जो आइलैंड है ये बेसिकली थाईलैंड है, यहाँ से थाईलैंड शुरू हो जाता है। एंड अभी हम मलेशिया में हैं, ये जो एरिया है ये मलेशियन लैंड कहलाता है, और आगे वाला जो एकदम फार एंड में जो आपको छोटा सा एक आइलैंड दिख रहा है वहाँ से थाईलैंड शुरू हो जाता है। बीच काफ़ी अच्छा है, साफ़ है, क्लीन है, आप यहाँ पे आके इवनिंग वगैरह स्पेंड कर सकते हो। इनफैक्ट ये वन ऑफ द बेस्ट बीचेस कंसिडर किया जाता है यहाँ पे। सर्टेनली मैंने एक बहुत बड़ी गलती ये कर दी है कि मैंने सनग्लासेस नहीं लिया अपना, एंड धूप जो है वो एक्चुअली काफ़ी स्ट्रेट है फेस पे, तो आप कभी भी आओ कैप और सनग्लासेस मस्ट है, उसके बिना नहीं आना, कैप और सनग्लासेस के बिना बिल्कुल भी नहीं आना, बिकॉज़ सन जो है दो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं है बट काफ़ी हार्श है, आंखें नहीं खोल पा रहा मैं एक्चुअली, एंड काफ़ी सुंदर है, मतलब इन टर्म्स ऑफ व्यू भी काफ़ी सुंदर है। तो कुछ देर तक मैं यहाँ पे व्यू इन्जॉय करूँगा, फिर मैं देखता हूँ आगे नेक्स्ट पॉइंट पे जाने का। बाकी तीन साइड पूरा आइलैंड है, उस साइड भी एंड में फार एंड में आइलैंड है, इधर भी आइलैंड है, छोटे छोटे बहुत सारे आइलैंड हैं। तो आइलैंड से रिलेटेड मैं एक और फैक्ट आपको बता देना चाहता हूँ, 2004 में एक सुनामी आई थी यहाँ पे, और उसका जो एपिसेंटर था वो सुमात्रा था, एंड लंकावी रीजन में बहुत ज़्यादा कुछ इम्पैक्ट नहीं पड़ा। उसके पीछे का एक बहुत बड़ा कारण है कि जो 99 आइलैंड से लंकावी बना हुआ है उसमें से चार जो आइलैंड हैं बेसिकली वो आइलैंड में लोग रहते हैं जैसा मैंने आपको पहले बताया, बट उससे भी बड़ी फैक्ट ये है कि जो 98 आइलैंड्स जो हैं वो पूरे के पूरे इस एक मेन लंकावी आइलैंड को सराउंड करते हैं, जिसके वजह से जो सुनामी का एक्चुअल इम्पैक्ट था वो उन सारे आइलैंड्स पर डिस्ट्रीब्यूट हो गया, और इस पर्टिकुलर आइलैंड पे उसका कोई मेजर इम्पैक्ट नहीं पड़ा।